दुनिया का सबसे बड़ा बहरी जहाज आइकॉन ऑफ द सीज फिनलैंड के शिपयार्ड में मुकम्मल कर लिया गया है, जिसके सी ट्रायल्स जारी हैं और ये अनकरीब जनवरी 2024 में अपने पहले सफर पर रवाना हो जाएगा। रॉयल कैरिबियन इंटरनेशनल की मलकियत ये बहरी जहाज टाइटैनिक से भी हर लिहाज से 5 गुना बड़ा है। आइकॉन ऑफ द सीज की लंबाई 365 मीटर करीब 1200 फीट है और इसका वजन तकरीबन 2.5 लाख टन बताया जाता है, जबकि टाइटैनिक 50,000 टन वजनी था। जब ये जहाज जनवरी 2024 में पहली बार अपने सफर पर रवाना होगा तो इसमें क्रू मेंबर समेत तकरीबन 8,000 लोगों के बैठने की गुंजाइश होगी। इसमें सफर करने वाले अफराद के लिए दुनिया भर से हर तरह का लग्जूरियस तफरीही सामान मुहैया किया गया है।